बिल्कुल। हाँ जी, बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय है जी। ठीक है जी। बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय है जी, पहले ब्यात में ब्याई हुई गाय है जी। अडर क्वालिटी भी शानदार है जी, एकदम कॉम्पैक्ट अडर की गाय है। रेट जो होगा वो जायज होगा जी। हाँ जी, जायज, बिल्कुल जायज रेटों में गाय देंगे जी। ठीक है जी। हाँ जी। एक एक बार उसके ऊपर हाथ चलाकर दिखा दो जी। गाय नहीं टेम्परेचर बनाती। इनको सहने की क्षमता होती है जी। हाँ जी। जैसे हमारे इधर राजस्थान गंगानगर का टेम्परेचर 50 डिग्री से प्लस हो जाता है, तो ये इतनी गर्मी नहीं मानती। मैंने देखा है जी, आपके कोई इतनी पंखे वगैरह की व्यवस्था भी नहीं है, आप तो बस बिल्कुल अंदर जी। हाँ इनको जी। बस शाम के नीचे बांधते हो जी। ये देखिए जिनके बस एक वृक्ष लगा हुआ है, इसके नीचे ज्यादातर बांधते हैं और इसी की हवा के नीचे ज्यादातर पशु इनके खड़े होते हैं जी। सत श्री अकाल किसान दोस्तों, स्वागत करते हैं जी आपका अपने YouTube चैनल रामगढ़िया फार्मिंग में। जो किसान भाई अपनी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो अपनी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें ताकि आने वाली ऐसी हर नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें जी। आज फिर से अपने पहुंचे हैं जी कुलदीप भाई साहब के पास, जिनका गांव 8 नैने है, तहसील पदमपुर, जिला श्री गंगानगर, राजस्थान का एरिया है जी। अच्छी अच्छी गायें इनके पास सेल के लिए अवेलेबल रहती हैं जी। आज फिर से इनके पास एक और गाय सेल के लिए अवेलेबल है जी, जो ब्याई हुई गायें हैं जी और ब्रीड में गायें हैं जी। बाकी की जो गाय की डिटेल है वो अपने भाई साहब से पूछेंगे कि क्या डिटेल है, क्या कुछ है। तो चलिए इनसे बातचीत करते हैं जी। नमस्कार भाई साहब जी, नमस्कार जी। क्या हाल चाल है जी? बहुत बढ़िया। काम धंधा कैसे चल रहा है जी? बहुत बढ़िया है जी। सबसे पहले आप अपना नाम एड्रेस बता दीजिए जी, फिर बाकी की डिटेल अपने गाय मेरा की। नाम कुलदीप सिंह है जी। ठीक है। विलेज 8 तहसील पदमपुर, जिला श्री गंगानगर। आज जो सेल के लिए गाय लेकर आ रहे, पहले अपना मोबाइल नंबर बता दो जी एक बार। मोबाइल नंबर 9799 66 501 जी। ठीक है जी। आज जो गाय सेल के लिए लेकर आ रहे हो जी, उसकी एक बार डिटेल बता दीजिए जी अच्छे से। ये पहले ब्यात में ब्याई है जी। ठीक है जी। कल की ब्याई हुई है जी। ठीक है जी। पीछे इसके बछड़ा है जी। ठीक है जी। एकदम ठंडे शांत स्वभाव की गाय है जी। और अभी दांतों में है जी? अभी 4 दांत मुंह से निकाल रही है जी। ठीक है जी, 4 दांत मुंह से निकाल रही है जी। हाँ जी। हाइट लेंथ तो बढ़िया है जी गाय की। अभी मौके का जो खीस है जी वो कितना है जी? अभी 7 लीटर टाइम का निकाल रही है जी। 7 लीटर टाइम का है जी। हाँ जी। ठीक है जी। और जो मोल भाव आपने करोगे जी गाय का? मोल भाव फोन पर करेंगे। ठीक है जी। आप मतलब अगर आपको कोई फोन करता है तो रेट जो होगा वो जायज होगा जी? हाँ जी, जायज, बिल्कुल जायज रेटों में गाय देंगे जी। ठीक है जी। हाँ जी। एक एक बार उसके ऊपर हाथ चलाकर दिखा दो जी। गाय ठंडी है जी बिल्कुल। हाँ जी, बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय है जी। ठीक है जी। बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय है जी, पहले ब्यात में ब्याई हुई गाय है जी। अडर क्वालिटी भी शानदार है जी, एकदम कॉम्पैक्ट अडर की गाय है जी। किसी भी किसान भाई ने अगर गाय खरीदनी हो तो इनसे आप संपर्क कर सकते हो जी। इनका मोबाइल नंबर स्क्रीन पर दिया गया है जी। आंचल भी शानदार लगा हुआ है जी, कॉम्पैक्ट अडर की गाय है जी। अब जैसे गर्मी का मौसम चल रहा है जी, तो इनके दूध कम वगैरह तो नहीं होता जी नहीं, जैसे? बिल्कुल नहीं जी। फर्क है जी राजस्थान की गाय का, ये तो बात माननी पड़ेगी कि दूध इनका इतना हाँ, गर्मी नहीं टेम्परेचर बनाते जी। इनको सहने की क्षमता होती है जी। हाँ जी। जैसे हमारे इधर राजस्थान गंगानगर का टेम्परेचर 50 डिग्री से प्लस हो जाता है, तो ये इतनी गर्मी नहीं मानती। मैंने देखा है जी, आपके कोई इतनी पंखे वगैरह की व्यवस्था भी नहीं है, आप तो बस बिल्कुल अंदर जी। हाँ इनको जी। बस शाम के नीचे बांधते हो जी। ये देखिए जिनके बस एक वृक्ष लगा हुआ है, इसके नीचे ज्यादातर बांधते हैं और इसी की हवा के नीचे ज्यादातर पशु इनके खड़े होते हैं जी। आपने एक बार चला के और दिखा दो जी गाय एक बार। हाँ जी। थोड़े थोड़े सींग जरूर है, लेकिन ये सींग उगे हुए नहीं है जी, किसी ने इसके डी हॉर्निंग करवाई तो थी, थोड़े बहुत उगे हैं जी। सींग बिल्कुल छोटे नाम मात्र सींग है जी बछड़ी के। बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय है जी।
बांध दो। किसी भी भाई ने मिल्किंग कर कर अगर गायें खरीदनी हो तो आप इन स्क्रीन पर इनका नंबर दिया गया है जी। अगर वीडियो कॉलिंग पर किसी ने गाय की मिल्किंग करवानी है वो भी आप करवा सकते हो। सबसे पहली बात तो ये कि अगर आप ऊपर आकर अपनी गायें लो तो सबसे बढ़िया है जी। इनके पास 2 टाइम मिल्किंग करके आप गायें खरीद सकते हो जी। रहने की खाने की व्यवस्था इनके पास बढ़िया है जी। तो पशुपालक भाइयों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर ऐसी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें जी। धन्यवाद जी।